अतुलित बलधामं हेमशैलाभदेहं दनुजबन कृशाणं ज्ञानिनामग्रगण्यं सकल गुण निधानं वानराणां धीशं रघुपति प्रिय भक्तं बात जातं नमामि। श्री राम जय जय राम, श्री राम जय जय राम। प्रभु ही विसेवक ही समरु कस, तजहु दे प्रबर रोष। बेस बिलो के कह से कछो, बालक हूँ नहीं दोष। श्यावर रामचंद्र शंकर जीवा। भगवान राम भगवान राम कहते हैं ब्राह्मण श्रेष्ठ से, मुनि से, प्रभु ही सेवक ही समर्कस। आप हमारे प्रभु मालिक हैं, स्वामी, हम आपके सेवक हैं। स्वामी और सेवक के बीच यह रूस लड़ाई कैसी? बेस बिले क्यों कह से। इस बालक ने, लक्ष्मण ने जो कुछ कहा आपको, वह आपका बेस देखकर ही कहा। इसमें बालक का कोई दोष नहीं। देखी कुठार धान भर, आपके हाथ में कुठार देखा, बाण धनुषधारी देखा आपको। इसलिए भय लड़ी कहीं से वीर वे बिचारे। उसने समझा कि आप कोई वीर हैं। नाम जान पै तुम ही चिन्ह। हालांकि आपका नाम जानता था, परंतु आपको पहचानता नहीं था। वंश सुमाय उतर, यह जिस वंश का है स्वभाव है कि समय पर उत्तर देना वंश का स्वभाव होता है। इसी स्वभाव के कारण उसने आपको उत्तर दिया। जो तुम औत हुम्न की नाई, पदरज सिर सुधरत गोसाई। हे मुनिराज, यदि आप मुनि की तरह आते तो वह तुरंत आपके चरण रज को अपने मस्तक में लगाता और इस तरह की बातें नहीं करता। लेकिन क्षमा चूक अनजानत कोई केरी, चाहिए विप्र उर कृपा घनेरी। अनजान में यह भूल हुई है, इसकी इस अनजान में भूल हुई भूल को क्षमा कीजिए। आखिर आप तो कृपालु हैं, दया करना तो आपका स्वभाव है, दया कीजिए। हम ही तुम ही सरिबरी कसी शशिनाथ। कहाँ हूँ न कहाँ चरण कहाँ माथा। हमारी और आपकी क्या बराबरी। कहिए, कहाँ चरण और कहाँ मस्तक। कहाँ मेरा नाम मात्र छोटा सा राम, नाम मात्र लघु नाम हमारा, हमारा छोटा सा नाम राम, और परशु सहित बड़ा नाम तो आपका नाम हमारे नाम से भी बड़ा। परशु सहित आपका नाम परशुराम, परसा सहित आपका नाम है। देव एक गुण धनुष हमारे, हे देवता, हमारे पास एक ही गुण है, वह धनुष है। और आपके पास नवगुण है। आपके तो नवगुण परम पुनीत तुम्हारे।
सब प्रकार हम आपसे हारे हुए हैं, इसलिए हमारा अपराध विचार कर आप हमको क्षमा कीजिए। बार बार मुनि विप्रवर कहा राम सन राम। बार बार मुनि विप्रवर रामचंद्र की इन बातों को सुनकर परशुराम जी को बार बार मुनि और विप्रवर कहा। बार बार उनको मुनि कहा, राम ने विप्रवर कहा। यह सुनकर भृगुपति कुपित हो गए, क्रोधित हो गए। बोले भृगुपति सरुस हसी तहु बंधु समबाहु। क्रोध रहित हंसकर कहे, तुम भी भाई के समान ही टेढ़ा है। निपटे ही द्विज कर जान ही तो ही, मैं जस विप्र सुनाबूं तो ही। निपटे ही द्विज कर जान ही तो ही, मैं जैसा विप्र हूं मैं तुझे सुनाता हूं। क्या? मैं जैसे विप्र सुनाबूं तो ही। चाप ध्रुवा सर आहुति जानू, कोप मोर अति घोर कृसानु। धनुष को ध्रुवा, बाण को धनुष को धोना, ध्रुवा बाण को आहुति और मेरे क्रोध को अत्यंत भयंकर अग्निजान। यह परिचय भृगुपति ने राम को सुनाया। भयंकर अग्नि जानो इसको। समिधि सेन चतुरंग सुहाई, चतुरंगी सेना है वह इसकी समिधि है, जलावन है। महामहीप भय पशुआई। बड़े बड़े राजा इसमें आकर बलि के पशु हो जाते हैं, जिनको मैंने इसी फरसे से काट कर बलि दिया है। मैं यही परशु काट बलि देने उन पशुओं को इन्हीं परसों से काट कर बलि चढ़ाया है। ऐसे करोड़ों उपयुक्त रण यज्ञ मैंने किए, समर यज्ञ जब कोटिन के न। उसी प्रकार मैंने पुकार पूर कर राजों की, जैसे मैं ऐसे परशु काटि बलि देने समर यज्ञ जप कोटिन के न। करोड़ों करोड़ ऐसा यज्ञ मैंने किया है, बलि काट कर चढ़ा कर। मोर प्रभाव विदित नहीं तोरे, मेरा क्या प्रभाव है यह आप नहीं जानते हो। बोलस निदर विप्र के भोरे, तुम बालक निरादर करते हुए, धोखे से मेरा ब्राह्मण को निरादर करते हुए, ब्राह्मण के धोखे मेरा निरादर कर रहे हो और करके धनुष तोड़ डाला। भंजे उचाप दापो बड़बाड़ा, धनुष तोड़ दिया। इससे आपका अहंकार बहुत बढ़ गया। अहमित मन हूँ जीती जग उठाड़ा, ऐसा अहंकार है, मानो संसार को जीत कर खड़ा है। राम कहा मुनिष कहूँ बिचारी, रिस अति बड़ी लघु चूक हमारी। परशुराम की बातों को सुनकर भगवान राम स्वयं शांत भाव से कहते हैं,
राम कहा, हे मुनिराज, आप जो कुछ कह रहे हैं विचार कर कहिए, अविचारे कह रहे हैं। बोल से निदर विप्र के भाव बोले। अतृष बड़ी रघुचो का, आपको क्रोध बहुत है, लेकिन गलती तो हमारी बहुत छोटी सी गलती है। छूते ही टूट पिनाक पुराण। यह राजा, यह धनुष तो पुराना धनुष था, मैंने तोड़ा नहीं है, तो मेरे छूने से ही टूट गया। मैं कहीं हेट करूँ अभिमान, फिर इस पुराने धनुष के टूटने पर मैं अभिमान क्या करूँ। जो हम निद्रे विप्र बदि सत्य सुनहु भृगुनाथ। हे भृगुनाथ जी, हे मुनिराज, हे भृगु जी, हे मुनिराज, हे ब्राह्मण, जो हम निदर विप्र बदित, यदि विप्र कहकर मैं आपकी निंदा करता हूँ, शिकायत करता हूँ, सत्य सुनो भृगुनाथ, तो हे भृगुनाथ मेरी बात सुनिए, मैं सच्ची बात कह रहा हूँ। क्या? तो अस को जग सुभट जही भयवश नावे नाथ। तो ऐसा संसार में कौन योद्धा है जिसके डर से मैं मस्तक झुकाऊं? किसी के डर से मैं मस्तक झुकाने वाला नहीं। देव धनुज भूपति भट नाना, समबल अधिक हो बलवाना। जोरन हम ही पचारे को, लरही सुखैन काल किन हो। भगवान राम कहते हैं, चाहे देवता हो, मनुष्य हो, राजा हो, योद्धा हो, कोई हो, समबल अधिक को बलवाना। चाहे मेरे समान शक्ति वाला हो या मुझसे कोई ज़्यादा बलवान हो, कोई हो, जोरन हम ही पचारे को, यदि युद्ध में हमको कोई ललकारेगा, लरही सुखैन काल किन होई, तो मैं खुशी खुशी उससे लड़ जाऊंगा, चाहे वह काली क्यों न हो। क्षत्रिय तनुधरि समर सकाना, कुल कलंक तेहि पावर जाना। क्षत्रिय तनुधरि समर सकाना, क्षत्रिय का शरीर धरकर युद्ध में डर कैसा। कुल कलंक तेहि पावर प्राणाम, वह तो नीच है। कुल में वह कलंक किस कमान कलंक है, वह पावर है। मैं कहूँ स्वभाव न कुल ही प्रशंसा। हे नाथ, मैं स्वाभाविक बात कह रहा हूँ, अपने वंश की प्रशंसा नहीं कर रहा हूँ। कालहु डरहि न रघुर अनुवंशा। रघुवंशी काल से भी डरता नहीं है। विप्र वंश कै अशिव प्रभुताई, अभय होय जो तुम ही डराई। कहते हैं ब्राह्मण वंश की ऐसी ही प्रभुता महिमा है कि जो आपसे डरता है वह सबसे निर्भय हो जाता है। ब्राह्मण वंश की यही प्रभुता है, महिमा कि जो आपसे डरता है वह सबसे निर्भय हो जाता है, अथवा जो भय रहित होता है वह भी आपसे डरता है। रघुनाथ जी के कोमल और रहस्यपूर्ण वचन सुनकर रघुनाथ जी की बुद्धि के पर्दे खुले। उघरे पटल परसु धरि मति के,
राम रमापति कर धन लेहु, चहु मिटे मोर संदेहु। बस फिर क्या था, परशुराम ने कहा कह राम, हे लक्ष्मीपति, धनुष को हाथ में लेकर कहते हैं लीजिए, यह धनुष लीजिए, इसको खींचिए जिससे मेरा संदेह मिट जाए। परशुराम जी धनुष देने लगे, तब वह आप ही चला गया। बेत चाप आप ही चली गयहु, परशुराम मन विस्मय भयहु। परशुराम जी ने धनुष पर पान चढ़ाने के लिए धनुष दिया, लेकिन धनुष दिया नहीं, धनुष उनके हाथ से, परशुराम जी के हाथ से स्वयं राम के हाथ में चला गया। जाना राम प्रभाव तब, पुलक प्रफुल्लित गात। जब ऐसा हुआ तब परशुराम जी को, मुनि जी को पता चला कि ये कौन है। तब उनके प्रभाव का ज्ञान हुआ, आनंदित हुए, खुशी के कारण शरीर फूल गया, आनंदित हो गया। हाथ जोड़कर बोले, प्रेम से, प्रेम पूर्वक बोले। प्रेम उनके हृदय में समाता नहीं है क्या? जय रघुवंश बनज भन भानु, हे रघुकुल रूपी कमल वन के सूर्य, गहन धनुज कुल दहन कृषानु। राक्षसों के कुल रूपी घने जंगल को जलाने वाले अग्नि के समान आपकी जय हो। जय सूर्य विप्रधेनु हितकारी, हे देवता, हे ब्राह्मण, हे गौ का भला करने वाले, आपकी जय हो, जय हो। हे मदमोह, जय मदमोह को ब्रह्महारी, हे मदघमंड, मोह, क्रोध और भ्रम के हरने वाले, आपकी जय हो। विनयशील करुणा गुण सागर, आप विनयशील हैं, दया के गुण से संपन्न हैं। विनयशील, आप विनयशील हैं, करुणा का गुण सागर के समान है, सागर की तरह आप में करुणा का गुण है। व्यति बचन रचना अति नागर, आप की बोली की रचना में भी अत्यंत ही चतुर हैं। सेवक सुखद सुभग सब अंगा, आप तो सेवक को सुख देने वाले, आपका सुंदर सभी अंग सुंदर है। जय शरीर, जय जय शरीर छवि कोट अनंगा, आपका यह शरीर विजय के लायक है। यह तो अनंग कामदेव को भी, के शरीर को भी, छवि कोट, उसको भी, करोड़ करोड़ कामदेव की छवि को भी मात देने वाली। करऊँ का मुख एक प्रशंसा, मेरे पास तो एक ही मुख है, मैं आपके इस एक मुख से क्या प्रसन्नता करूं। जय महेश मन मानस हंसा, हे महादेव के मन रूपी मानसरोवर के हंस, हे महादेव जी के मन रूपी मानसरोवर के हंस, आपकी जय हो। अनुचित बहुत कहो अज्ञाता, मुझको पता नहीं था, अज्ञानी था मैं, इसलिए बहुत अनुचित बातें हमने आपको कही। क्षमा क्षमा मंदिर दो भ्राता, आप दोनों भाई
क्षमाशील हैं, क्षमा के मंदिर हैं, मेरे इस अपराध को क्षमा कीजिए। कही जय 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 रघुकुल केतु, भृगुपति गए बनहि बन तपे हेतु। यह सुनते ही भृगुपति जय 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 कह करके, हे रघुकुल केतु, हे रघुवंश के ध्वजा पताका, आपकी जय हो जय हो जय हो, यह कहते हुए स्वयं भृगुपति तपस्या करने के लिए जंगल चले गए। अप वह कुटिल महीप डराने, जहाँ तह कायर गवहीं पराने। यह देखकर दुष्ट राजा लोग बिना ही कारण के डर से रामचंद्र सीता परशुराम जी बिहार गए। हमने इसका अपमान किया था, अब कहीं ये उसका बदला न ले। अब भय कुटिल महीप डराने, भयभीत होकर के राजा सब डरने लगे। जहाँ तहाँ कायर गवहीं पराने, जो कायर राजा थे वो जहाँ तहाँ छिपने लगे। देवन दिन्हि दुंदुभि, प्रभु पर बरसहि फूल। आहर से पुर नर नारी सब, मिटी मोह मैं सूल। सियावर रामचंद्र शंकर जेवा। यह देखकर खुशी से नगारों ने, देवताओं ने नगारे बजाए, प्रभु के ऊपर फूल की वर्षा की। जनकवासी पुरुष स्त्री सब हर्षित हो गए। हर्षे पुर नर नारी सब, मिटी मोह मैं शूल। उनका अज्ञान से उत्पन्न होने वाला जो भय था वह मिट गया।